So the first question is, when is work? When is work set to be done by a force? So when is work said to be done by a force? So work is said to be done when a force moves an object through a distance in its own direction, right? जब एक ऑब्जेक्ट को वॉइस ब्रोक फॉर अ सेकंड इज इट फाइन नविष्ठा इज इट फाइन नाउ Yes. So work is said to be done when a force moves, moves an object through a distance in its own direction. ठीक है. So तब हम क्या कहते हैं? Work is done. Right? अगर object अपनी place से move ही नहीं किया होता और हमने फोर्स लगाई पर ऑब्जेक्ट मूव नहीं हुआ तो नो वर्क डन, राइट? और जब हमने फोर्स लगाई है ऑब्जेक्ट पे और वो अपनी पोजीशन से मूव हुआ है तो हम क्या बोलते हैं? वर्क डन हुआ है, राइट? तो नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज एनर्जी? कैन यू टेल नविष्ठा व्हाट इज एनर्जी? नविष्ठा, हेलो नविष्ठा, नविष्ठा कैन यू टेल व्हाट इज एनर्जी? योर वॉइस इज ब्रेकिंग. इट्स ब्रेकिंग राइट नाउ आल्सो. No, ma'am, in the between it's breaking. Okay, tell me, what is energy? Ma'am, with an energy is an ability to do work. Yes, it is the ability or capability to do work. Right, okay. So next question is, what do you understand by a machine? Ma'am, a machine. Uh-huh. Is an object which makes humans work easier and comfortable. Right. So it is a device that allows us to do work with less effort. Right. So device that allows us to do work with less effort. So you know that machine makes our work easier, right? Ek to ye kya karte hain? Makes our work makes our work easier and machines have made our lives comfortable and faster, right? Yes, ma'am. More comfortable and faster. Okay, so next question is, what is the principle on which a machine works?
क्या प्रिंसिपल होता है? दैट वर्क आउटपुट इज ऑफ अ मशीन इज इक्वल टू वर्क इनपुट. ठीक है. सो मशीन वर्क्स ऑन विच प्रिंसिपल? व्हेन द वर्क आउटपुट ऑफ अ मशीन इज इक्वल टू द वर्क इनपुट. ओके. सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज नेम सिक्स सिंपल मशीन्स विद एग्जाम्पल. ओके. सो व्हाट आर द सिक्स सिंपल मशीन्स? एनी आइडिया? Yes, mommy. Yes, tell. Inclined plane, screw, just a second. Wedge, wheel and axle. Yes, the lever, the inclined. The inclined plane. Then the wedge. Then screw, then the wheel and axle, and last the pulley. Okay. So अभी इनके examples क्या क्या हैं? The liver के example, liver के examples. Mom. हाँ. Crowbar, claw hammer. ठीक है. उसके बाद इंक्लाइन प्लेन के एग्जाम्पल्स, स्टेयरकेस, रैंप या फिर हिली रोड. ठीक है. ओके ना विश्वा? Yes, Navishtha, what happened? Mom, I got locked out. Okay. So, iske baad, the wedge. A wedge ke example kya the? Knife. Then, nail. Okay. Screw by example, it's very simple, a screw. Then the wheel and axle, steering wheel of a car. Mom. Yes. What do you say? I didn't hear that. I was saying that the example of the wheel and axle is steering wheel of a car. Yeah, bicycle. Yeah, fir pedal. Okay,
पुली के एग्जाम्पल क्या थे? एग्जाम्पल्स आर पुली कहाँ पे यूज करते हैं हम? क्रेन लिफ्टिंग, यस, या फिर लोड को, हाँ लोड को रेस करने के लिए. ओके नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है डिफाइन द टर्म वर्क इनपुट एंड वर्क आउटपुट. And work output. So, now I show you there. Yes, ma'am, I'm there. Okay. So, work input क्या होता है? Work input is work done on a machine equal to the effort force times the distance through which the force is applied. Work done on a machine equal to the effort. So work output क्या होता है? Work output is work that is done by the machine. ठीक है, work done on the machine, तो work done on the machine. और वर्क आउटपुट क्या होता है? वर्क डन बाय द मशीन. ठीक है, सो उसके बाद ये समझ आ गया नविष्ठा? ओके, now we are moving to other question. Next question is, explain the term mechanical advantage of a machine. So mechanical advantage क्या होती है मशीन की? इसका फॉर्मूला क्या होता है नुष्ठा? What is the formula? Can you unmute yourself because I'm not able to hear you? You are on mute. Load upon effort. Very good. So mechanical advantage of a machine is the ratio of load over effort. Okay? Okay, ma'am. Okay. So next, define the term efficiency of a machine. Efficiency of a machine. Efficiency ka formula kya tha? Ma'am, I don't know about that. Yesterday we did. So the ratio of work done by the machine, right, to the work done on the machine. ठीक है? Yes, ma'am. By the machine upon on the machine. उसको हम क्या बोलते हैं? Efficiency of a machine. और efficiency work done by the machine upon work done on the machine. और एक और था इसका फॉर्मूला, आउटपुट एनर्जी अपॉन इनपुट एनर्जी, तो हमने कल भी किया था, रिमेम्बर? यस मैम. यस, सो वर्क डन बाय द मशीन इज आउटपुट एनर्जी एंड वर्क डन ऑन द मशीन इज इनपुट एनर्जी. ठीक है? यस मैम. यस, सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज, यस मैम,
What is an idle machine? So, a machine is which no part of a work done on the machine is wasted. ठीक है, जब हम किसी मशीन पे वर्क करते हैं तो हम नहीं चाहते कि जो हम उस पे, अगर कोई भी हमारा वेस्ट ना जा रहा हो कुछ भी चीज, तो हम क्या कहते हैं कि वो आइडल मशीन है या परफेक्ट मशीन है, राइट? कि हमको उसको कुछ इनपुट नहीं देना पड़े, कुछ भी नहीं करना पड़े और वो एकदम स्टार्ट कर दे अपना काम. ठीक है, दस फॉर एन आइडियल मशीन द वर्क आउटपुट इज इक्वल टू द वर्क इनपुट. That is the efficiency of an idle machine is 1. क्या efficiency होगी इसकी? Efficiency of an idle machine is 1, या फिर हम क्या कह सकते हैं, 100%. राइट, जब उसकी एफिशिएंसी 100% होगी या फिर 1 होगी, तभी तो हम उसको आइडल मशीन कह पाएंगे. यस मैम. नेक्स्ट क्वेश्चन इज, कैन अ मशीन have an efficiency of 100%? What is your answer, Navishtha? Can a machine have an efficiency of 100%? क्या ऐसा होता है कि मशीन की एफिशिएंसी 100% हो? Yes, ma'am. New machines have an efficiency of 100%. But अभी हम यहाँ पे सिंपल मशीन्स की बात कर रहे हैं ना? So yes, ma'am, it can have. नहीं, सिंपल मशीन्स जो होंगी उसकी एफिशिएंसी always always less than 100% होगी. क्योंकि जो आउटपुट एनर्जी है इज ऑलवेज लेस देन द इनपुट एनर्जी, बिकॉज सम एनर्जी इज लॉस्ट टू ओवरकम फ्रिक्शन. ओके ओके मैम. Some energy is lost to overcome friction. Okay, so next question hai, a machine is a machine is 75% efficient what do you understand by this statement? तो अगर एक मशीन को बोलते हैं कि वो 75% एफिशिएंट है, तो इससे क्या समझ में आता है तुम्हें? व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय दिस? मैम, आई डिडंट अंडरस्टैंड. देखो, अगर एक मशीन को हम नहीं बोल रहे कि वो 100% एफिशिएंट है,
ठीक है, 100% कौन सी मशीन एफिशिएंट होगी, जो इनपुट इनपुट एनर्जी जितना हम उसको दे रहे हैं इनपुट उतना ही आउटपुट हो, ठीक है, और कहीं भी वेस्ट ना हुआ हो कुछ भी। सो यस एक मैम, मशीन है जो हमें 75 जो 75% एफिशिएंट है, सो इसका मतलब क्या, इट मींस दैट 75% ऑफ द वर्क इनपुट टू द मशीन इज ऑब्टेन्ड एज अ यूजफुल वर्क आउटपुट, ठीक है। जब वो 75% उसको जो इनपुट वर्क हम दे रहे हैं, अगर 75% ही आउटपुट वर्क यूजफुल वर्क आउटपुट दे तो उसको हम एफिशिएंट बोलेंगे 75%, और द रिमेनिंग 25% ऑफ द वर्क इनपुट हैज बीन लॉस्ट इन, कहाँ पे लॉस्ट होता है, टू ओवरकम फ्रिक्शन, यस ठीक है। सो हम 75% एफिशिएंट किस मशीन को बोलेंगे, जहां पे वर्क इनपुट ऑफ द मशीन इज ऑब्टेन्ड एज अ यूजफुल वर्क आउटपुट, ठीक है, ठीक है मैम, ओके। आई डिडंट अंडरस्टैंड दिस। देखो, अगर अगर 100% हम किसी को इनपुट दे रहे हैं, किसी मशीन को हमने 100% इनपुट दिया, लेकिन तुम्हें पता है कि 100% तो कोई भी मशीन एफिशिएंट नहीं होती, ठीक है, कुछ ना कुछ एनर्जी जो है वो लॉस्ट होती है फ्रिक्शन से, राइट। तो क्या होता है, हम यहाँ पे क्वेश्चन कह रहे हैं कि एक मशीन 75% एफिशिएंट है। अब 75% एफिशिएंट इसलिए होगी क्योंकि जो हम इनपुट दे रहे हैं वो उतना ही यूजफुल आउटपुट दे, और जो बचा हुआ 100% में से बचा हुआ 25% है, 25% ऑफ दी वर्क इनपुट हैज बीन लॉस्ट इन टू ओवरकम दी फ्रिक्शन, राइट, तभी हम कह सकते हैं कि मशीन 75% एफिशिएंट है, अगर वो जितना इनपुट दे रहे हैं उतना ही आउटपुट दे, ठीक है, ओके ओके। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट इज लीवर, व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय लीवर, लीवर हैज अ फल्क्रम, एफर्ट एंड लोड, विच हेल्प्स एफर्ट लिफ्ट लोड बाय द अदर साइड। क्या कह सकते हैं, लिवर लिवर इज अ सिंपल रिजिड which is free to move around a point, और उसको क्या कहते हैं हम, फलक्रम, पॉइंट को उसको कथा भी, सो लिवर क्या होता है, इट इज अ सिंपल रिजिड बार विच इज फ्री टू मूव अराउंड अ पॉइंट, राइट। यस मैम, सो उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैकेनिकल एडवांटेज, तो हमने कर लिया मैकेनिकल एडवांटेज ऑफ अ लिवर, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच टाइप ऑफ लिवर विच टाइप ऑफ लिवर हैज दी मैकेनिकल एडवांटेज ऑलवेज मोर देन वन, सो
Any idea, Namishtha? No, ma'am. Which type of liver? So, the mechanical advantage of class 2 liver, type 2 liver. So, जो type 2 liver होते हैं हमारे, type 2 liver is always more than one. और इसके example क्या है? व्हील पैरो और बॉटल ओपनर. ओके ओके मैम. ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये तो हमने बात की कि मोर देन वन होगा, ठीक है, सो कौन सी वाली क्लास के होंगे. अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें लेस देन, सो विच विच क्लास ऑफ लिवर हैज द मैकेनिकल एडवांटेज ऑलवेज लेस देन वन. ठीक है, ये सेम रहेगा क्वेश्चन, बट ऑलवेज लेस देन वन. सो ये कौन से होते हैं? टाइप थ्री. टाइप थ्री लीवर्स आर इज ऑलवेज लेस देन वन. ठीक है, और इसके एग्जाम्पल्स क्या होते हैं टाइप थ्री के? पेयर ऑफ टोंग्स. यस, पेयर ऑफ टोंग्स और नाइफ. राइट, फोर्सेप्स. ओके चलो, अभी एग्जाम्पल, गिव वन एग्जाम्पल ऑफ क्लास वन लिवर या टाइप वन लिवर इन ईच केस वेयर द मैकेनिकल एडवांटेज, जहां पे मैकेनिकल एडवांटेज फर्स्ट है, मोर देन वन, सेकेंड है इक्वल टू वन, और थर्ड है लेस देन वन. सो क्लास वन के कौन से लिवर जिसमें मैकेनिकल एडवांटेज मोर देन वन होती है? लोड आर्म ऑफ पाइलर्स. लोड आर्म ऑफ प्लायर्स. ठीक है, और इक्वल टू वन कहाँ होती है? सी सॉ में. सी सॉ. और लेस देन वन कहाँ होती है? लोड आर्म ऑफ अ पेयर ऑफ सिजर्स. ओके चलो, अभी क्या है, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेम द टाइप. अब हमारे तीन टाइप के लिवर्स हैं, टाइप वन, टाइप टू, टाइप थ्री. ठीक है, टाइप टू विच the following livers
बिलोंग, जैसे फर्स्ट है अ पेयर ऑफ सिजर्स, अ पेयर ऑफ सिजर्स अभी हमने बात करी थी. हाँ मैम. हाँ, तो ये कौन सा टाइप है, टाइप कौन सा वाला है? लीवर वन, टाइप वन. टाइप वन. वेरी गुड. अब सेकंड है अ लेमन स्क्वीजर, टाइप वन. टाइप टू. दिस इज टाइप टू. नाउ थर्ड इज अ नट क्रैकर, दिस इज विच टाइप? टाइप टू. नेक्स्ट इज अ पेयर ऑफ शुगर टॉन्ग्स, दिस इज विच टाइप नमिष्ठा? टोंग्स आर इन विच टाइप? टाइप थ्री. टाइप थ्री. वेरी गुड. तो टाइप थ्री. नाउ नेक्स्ट इज अ बीम बैलेंस, दिस इज विच टाइप? टाइप वन. वेरी गुड. टाइप वन. वेरी गुड नविष्ठा. नेक्स्ट इज एन ओर रोइंग अ बोट, दिस इज विच टाइप? टाइप वन. टाइप वन. वेरी गुड नविष्ठा, यू आर गिविंग एवरी आंसर करेक्ट. वेरी गुड. थैंक यू. यस. नेक्स्ट अ व्हील बैरो, वी स्पोक अबाउट फ्यू क्वेश्चंस बिफोर. सो अ व्हील बैरो इज ऑफ टाइप? Yes, Navishtha. Thinking. Wheelbarrow is of type. Type one. Type two. Next. Next is
नविष्ठा, आफ्टर दीज क्वेश्चन, बिकॉज ओनली टू थ्री पार्ट आर देयर, नेक्स्ट आई विल टेल यू द डायग्राम, आई विल शो यू द डायग्राम दैट हाउ द डायग्राम इज फॉर टाइप वन एंड टाइप टू एंड टाइप थ्री. सो इन द डायग्राम यू विल सी दैट वेयर द फलक्रम इज. सो नेक्स्ट इज अ सी सॉ. अ सी सॉ इज एग्जाम्पल ऑफ विच टाइप? सी सॉ टाइप वन. Type 1, very good. A pair of pliers. We just studied a pair of pliers. Yes, Navishta, which type? I'm thinking, ma'am. Okay. Yes. Type 1? Type 1, very good. The last one, a crowbar. This is which type? Type 1. Very good. So only one you told incorrect, otherwise all of them are correct, right, Navishta? Yes, very ma'am. Good, very good. So now I'll show you that how we will make a diagram for all the three livers or the three types of livers. Okay, ma'am, I'll also draw that then. Yes. So first is type one liver. So the type one liver is just a second, Navishtha. So here we have the effort. Here we have the load, and in between is the fulcrum. Here we have the fulcrum. CRUM. Okay. Second is type 2 liver. Type 2 liver. So in this, here is the load, here is the effort, and here is the fulcrum. Yes. Should I move to next? Yes, ma'am. Okay.
So next is type 3. Ma'am, can you show type 2? Just a second. I want to ask a question. Yes, ma'am, in that fulcrum is always denoted with a triangle like that. Yes, yes. Fulcrum is denoted with a triangle. And okay, it is a filled triangle. Okay, ma'am. Then yes, filled. Okay, now should I move to next? Yes, ma'am. So next is type 3 levers. So here. Ma'am, why can't we just draw a line and put the names in the respective places? What are you saying? No, ma'am, like you are drawing the diagram of the fulcrum. Instead of that, why can't we just draw a straight line and write fulcrum, load and effort? But fulcrum is shown like this. So here the effort is above and the load is below. Okay. Now, have you done this, Namishtha? Yes, ma'am, I'm doing type 3 now. Okay. Done, ma'am. Okay, so next question is what is pulley? So you know that? Do you know or should I explain? Because we have studied yesterday. Ma'am, can you explain? So, okay. So pulley, it is a flat circular disc with a groove in its edge and a rope passing through the groove, right? जैसे मैंने बताया था कल कि एक circular disc type होता है जिसके अंदर से हमारा जो वायर है जो रोप है वो उसके अंदर से पास हो रहा होता है, right? So इसमें क्या होता है, हम एक तरफ से pull करते हैं तो दूसरी तरफ से load को उठा पाते हैं, राइट? यस मैम. सो इट इज केपेबल ऑफ रोटेटिंग अराउंड अ फिक्स्ड पॉइंट पासिंग थ्रू इट्स सेंट्रल एक्सिस कॉल्ड एक्सल. ठीक है, उसके बाद व्हाट इज द मैकेनिकल एडवांटेज ऑफ एन आइडल पुली? सो इन एन आइडल पुली द एफर्ट अप्लाइड इज इक्वल टू द लोड टू बी लिफ्टेड. सो क्या होता है इसके अंदर, एफर्ट इज इक्वल टू लोड. सो मैकेनिकल एडवांटेज क्या होगी, is equal to load upon effort. और वो क्या होती है आइडल पुली की, 1, राइट? या फिर हम क्या बोल सकते हैं, 100%, है ना, हमने पढ़ा था अभी, राइट? So, एक मैं तुम्हें पुली का डायग्राम शो करती हूँ कि पुली का डायग्राम कैसा होता है. Yeah.
सॉरी कि मैं उतना अच्छा डायग्राम नहीं बना पा रही हूँ। एक तरफ हमारा लोड होता है और एक तरफ हमारा डिफॉल्ट। और इस पे ये स्ट्रिंग होती है, राइट? ये स्ट्रिंग होती है जिसको हम पुल करते हैं, ठीक है? ओके मैम। ओके। उसके बाद अभी मैं एक एक तो तुम्हें न्यूमेरिकल कराती हूँ। इसमें क्या है, द मैकेनिकल एडवांटेज ऑफ अ मशीन इज फाइव। हाउ मच लोड इट कैन एक्सर्ट इट कैन एक्सर्ट फॉर द एफर्ट ऑफ 2 kg। तो इसमें क्या होगा, मैकेनिकल, इसमें हमें लोड फाइंड आउट करना है। मैकेनिकल एडवांटेज का फॉर्मूला, यू नो मैकेनिकल एडवांटेज का फॉर्मूला क्या होता है, लोड अपॉन एफर्ट, राइट? तो हमको लोड फाइंड आउट करना है, तो ये क्या होगा, इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, राइट? हाँ मैम। लोड इज इक्वल टू मैकेनिकल एडवांटेज इनटू एफर्ट। तो क्या होगा ये, 5 × 2 kgf। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, 10 kgf। ओके राइट नविष्ठा, 5 × 2 = 10, 10 kgf। यस। सो नविष्ठा, वी आर डन विद द क्वेश्चंस ऑफ दिस चैप्टर। सो आई होप दैट यू हैव अंडरस्टूड दिस चैप्टर वेल। So now, now we'll be, because tomorrow, today is Friday, so we'll be meeting on Monday, right? Yes, ma'am. So we'll be starting with the chapter light. Okay? Okay, Navishtha? Yes, ma'am. Yes. So now practice in the meantime, okay? Okay, ma'am. Okay. See you. Take care. Bye. Bye, ma'am. Bye, bye. Have a nice weekend. Bye. Thank you, ma'am. Okay, bye.